नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल आर एस के टूर में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मैं हूं राजीव। दोस्तों आज मैं देवरिया सदर रेलवे स्टेशन के बारे में जानकारी लेकर के आया हूं। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और बेल आइकन के बटन का अवश्य दबाइएगा ताकि कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको जानकारी जल्द से जल्द मिले।